जैसे कि आप सबको पता है कि बारिश का सीज़न स्टार्ट हो गया है और अगर इस बारिश के सीज़न आप अपने बाइक के टैंक को रस्ट लगने से और अपने फ्यूल पंप को ख़राब होने से बचाना चाहते हो, ये एक सिंपल सी ट्रिक है जो आपने ट्राई करनी है अपनी बाइक के साथ। इससे आपका टैंक और आपका फ्यूल पंप दोनों बच जाएंगे ख़राब होने से। देखो भाई लोग, आपको क्या करना है, आपको अपने फ्यूल टैंक की लिड खोल लेनी है और आप देखोगे कि यहाँ पे ये एक होल है। आपको बस ये चीज़ इंश्योर करनी है कि ये होल कहीं ब्लॉक तो नहीं है। वो कैसे पता चलेगा, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। बॉटल में पानी लेना है और पानी स्लोली यहाँ पे डालना है। बस आपको ध्यान रखना है कि पानी टैंक के बीच ना जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरी बाइक के लिड के साइड पे कोई भी पानी खड़ा नहीं हुआ है। आपको कैसे पता ये चलेगा, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक पाइप है, उससे पानी बाहर आ रहा है सारा। इसी होल के ब्लॉक होने की वजह से जो बारिश का पानी होता है वो टैंक के अंदर जाता है, जिसकी वजह से टैंक रस्ट करता है और आपका फ्यूल पंप भी ख़राब हो सकता है। ये वो एक सिंपल सा हैक था जो ट्राई करके आप अपनी बाइक को ख़राब होने से बचा सकते हो।